अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है और जो मेरी आज की वीडियो है वो अलेक्जेंडर रिंगनेक या ग्रे, इनके बच्चों को फीड किस तरह से की जाती है। सबसे मेन चीज़ ये किस एज में जो है कितनी फीड कराई जाती है और किस तरह से कराई जाती है। यहाँ पर जो है माशाल्लाह से तकरीबन 7-8 से ज़्यादा एज के बच्चे हैं, फ़र्क होता है सबके अंदर। ये बच्चे छोटे, उसके बाद ये बच्चे हैं, उसके बाद ये बच्चे हैं और उसके बाद ये बच्चे हैं। इन सबको जो है वो फीड करा के दिखाएंगे, ग्रे के बच्चे हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी जनाब। फीड बनाने का सबसे पहले तरीकाकार, कौन सी फीड दे रहे हैं आप? केटी फीड दे रहे हैं आप? जी हाँ, और ये हाई फीड है। गर्मियों में लो फीड देते हैं। गर्मियों में लो फीड देते हैं, सर्दियों में हाई फीड देते हैं। अच्छा, ये हाई है, ये हाई फीड है जी। और गर्मियों में लो फीड होती है। अब जैसे कि आपने देना है 30 सीसी देना है ऐसे बच्चे को, तो आपने 20 सीसी पानी लेना है। ये डाला पानी इसके अंदर। अच्छा, ये किस एज के बच्चे के लिए? ये तकरीबन 1.5 से 2 महीने के बच्चे के लिए है। 1.5 से 2 महीने के लिए। और छोटे बच्चों के लिए भी ये है, लेकिन छोटे बच्चों को आप देंगे 10 सीसी। इस पर लिखा हुआ है 10 सीसी, ये लिखा हुआ है 10 ml। और बड़े को देना है फिर 20 ml और 2 महीने के बच्चे को देना है 30 ml देना है। फिजिकली दिखा देंगे कौन से बच्चे कितनी बड़े बच्चे को जो है कितनी देनी है, तो सबको फीड करा के। अच्छा, इन्होंने ये खोल के एक बर्नी में रखी हुई है, इसमें डालने से ये ख़राब हो जाती है। ये एयर टाइट है। इसको बिल्कुल आपने हवा से बचा के रखते हैं। जैसे कि आपने इस्तेमाल कर लिया तो उसको आप फ्रिज में रखते हैं, ठंडी जगह पे रखें, गर्म जगह पे ना रखें इसको आप। ये आपने गर्म पानी में, नीम गर्म पानी है, आपका हाथ ना जले इतना गर्म हो। और इसकी थिकनेस थोड़ी देर छोड़ दें ताकि जो है ना ये गाढ़ी हो जाए, ठीक है, फूल जाए, वरना डायरेक्ट लाएंगे तो बच्चे के पेट में जाके फिर फूल जाएगी, फिर मसला कर जाएगी, फिर बच्चे का जो है वो मैदा ख़राब होगा। ये अपने एक लेवल पे आ जाए। ठीक है जनाब, तो ये इनके पास बच्चे हैं, सारे बच्चे हैं। इतनी देर में नीचे कर दिए, ये इतना है। अब ये ज़्यादा गाढ़ा है, ठीक है जी, इसको थोड़ा सा और पतला करेंगे। ठीक है, इसकी थिकनेस जो है वो देख लेंगे। असल चीज़ इसकी थिकनेस है, कितना पतला और गाढ़ा ये देखना है मेन चीज़। ज़्यादा गाढ़ा होगा तो नुकसान देगा, तो उसको हजम नहीं कर पाएगा। पतला पतला होगा तो उसमें पानी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, पानी की जो है ना कमी पूरी हो जाएगी इससे, और इससे बच्चे का ये फीड भी पूरा हो जाएगा। अगर इस लेवल पे आप दे रहे हैं, इस लेवल पे आप दे रहे हैं तो पानी देने की जरूरत नहीं है। नहीं, पानी देना नहीं, क्योंकि मैं इसको वैसे पतला दे रहा हूँ, इससे इसका वो देना आता है 3 टाइम। ठीक है जनाब, ये आपने भर लिया इसको 30 सीसी। अब ये, अच्छा मैं एक सवाल कर रहा था कि बहुत सारे लोग जो है नोजल इसका जो है वो आगे का लोहे का लगाते हैं। नहीं, उससे जो है ना मुँह जख्मी हो जाता है, अंदर करेंगे ना तो बच्चे के हालात तक पहुँचाना होता है। जिनको एक्सपीरियंस ना हो तो वो ना करें। चम्मच से भी दे सकते हैं, आपको चम्मच से भी दिखा दूंगा, चम्मच से भी दे सकते हैं, ठीक है। ठीक है, सबसे पहले ये किस एज के बच्चे हैं? ये बच्चा तकरीबन है 28 से 28 दिन का बच्चा, ये वाला, ठीक है जी। 28 दिन का बच्चा है। ये देखिए, इसको इस तरह देते हैं, ये पकड़ा, ये खुद ही मुँह खोलेगा, ये रखा, ये मुँह खोला सेंटर में। जी हाँ, ये अंदर ज़्यादा डालना है या नहीं? बस ये गया इसी पेट में, ये देखिए पेट वाली, बहुत जल्दी आपने नहीं डाल दिया? बस चला गया, ये देखिए पेट में इसके, ये आ गया, मतलब बहुत जल्दी आपने पुश कर दिया जी। फिर चीज़ इसको दिया है और इसको देना चीज़ देना है। ये वाला हमारा अभी बड़ा इसका, ये रखा, ये देखिए करंट मार रहा है, ठीक है जी। इसको ये रखा, ये रखा, ये 20 सीसी गया, ये 20 सीसी, ये थोड़ा बड़ा है, सपोर्टा ये आ गया, पोटे में आ गया इसके। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको दिखाऊँ, ये बिल्कुल ही सॉफ्ट है, रबड़ है, ये बिल्कुल सॉफ्ट रबड़ है, ये लगता नहीं है। ये डायरेक्टली आपने इसके मैदे में उतार दिया, ये सही तरीका होता है? बिल्कुल सही तरीका, ऐसे कुछ भी नहीं है, आराम में डाल सकते हैं इसको, कोई समझता नहीं है, क्योंकि खुद ही मुँह खोलता है वो। और छोटे बच्चे को कितना देना है? चम्मच भी दे सकते हैं, अगर कोई नहीं खिला सकता। ठीक है जनाब, ये जो है आप इसको चमचे से खिला रहे हैं। ये खुद ही मुंह खोल रहे हैं, ये खुद ही खोला, ये देखिए गया। ओके, बहुत ईजी, नीचे भी नहीं गिरा और कहीं भी ख़राब नहीं हुआ बच्चा। बहुत सारे लोग डिस्टर्ब रहते हैं, जैसे जो बच्चा मार रहा है मुंह उसी को आप दे दें, कहीं भी नहीं गिरा, इसे कहीं भी नहीं लगा, कहीं नहीं गिरा, ये आप देख लें, इसे कहीं नहीं गिरा हुआ। खाया हुआ है, ये देर में खोलेगा। अच्छा, इसको अभी आपने डाला है, जो बच्चा ये दूसरा बच्चा है, ये देखें कहीं नहीं गिरा और बिल्कुल जो है खुद ही मुँह खोलेंगे। मांगेगा चम्मच आप उल्टे कर देना। अच्छा जी, ये तो 5 मिनट में सारे बर्ड्स फारिग हो जाएंगे। बहुत सारे दोस्त सोचते हैं कि घंटा आधा घंटा लगेगा,
ना ज़्यादा गाढ़ा हो ना ज़्यादा पतला हो, थिकनेस जो है इसकी लेवल जो है वो नॉर्मल हो, इतना हो। और स्पून से आराम से हो जाती है फीड। बहुत सारे दोस्त डरते हैं कि इंजेक्शन के अंदर पाइप अंदर फंस जाएगा, हाफ चम्मच से भी कम देना है, पाइप गले में फंस जाएगा या ये हो जाएगा, बहुत सारे मसले होते हैं। तो अगर आपने घर में एक चीज़ रखी हुई है, इंजेक्शन कहाँ से दें, सिरिंज कहाँ से दें, इस तरह की चीज़ें, बहुत सारे सवालात होते हैं। तो नॉर्मली आप जो है वो गिरे का, ठीक है जी, ये गिरे ने। अच्छा, दिन में कितने दफ़ा इसको फीड कर रहे हैं आप? 3 टाइम। 3 टाइम। ये असल में इनकी आदत जो है वो उससे, ये सिरिंज से ही आपको दिखा रहे हैं तो वो इस वजह से कर रहे हैं। फर्स्ट टाइम इसको इस तरह दे रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने सही से ईट कर लिया। अच्छा जी, आप एक चीज़ यहाँ पर भी बता दें कि इस बच्चे को, इतनी बड़ी एज के बच्चे को कितना सीसी देना है? इसको 10 सीसी देना है। इसको 10 सीसी देना है। उसके बाद ये कितने दिन का है? ये तकरीबन बताया ना 20 से 25 दिन का बच्चा है। ओके, और ये कितने दिन का बच्चा है और उसको कितना सीसी देना है? ये इसको देना है 20 सीसी देना है। इसको 20 सीसी देना है। ये 28 से 30 दिन का बच्चा है। और उसके बाद ये बच्चे हैं, ये 2 महीने का बच्चा, उसको 30 सीसी देना है। 30 सीसी देना है। 3 टाइम देना है। 3 टाइम देना है। और ये बच्चे थोड़े बड़े हैं, इनको 30 सीसी देना है बस। इसको भी 30 सीसी 3 टाइम। 3 टाइम। 4 टाइम फीड किसी को नहीं करानी। और ये गिरे बैठे इनको देना है तकरीबन 40 सीसी। 40 सीसी 3 40 टाइम। सीसी 3 टाइम, 40 सीसी। ठीक है जनाब, थोड़ी ठंड है। ओके जी, आपने देख लिया कि किस तरह से देना है। ये केटी की फीड दे रहे हैं और इनका कांटेक्ट नंबर आप ले लें। जिन दोस्तों को लेना हो उनसे, सारे बच्चे हैं, येलो भी मिल जाएंगे, वाइट भी मिल जाएंगे, ब्लू भी इनके पास हैं, सारे बच्चे इनके पास मिल जाएंगे। और ग्रे पैरेट के बच्चे सेल आउट हो गए और 1.5 महीने बाद वो बच्चे आ जाएंगे। तो आपका नाम और अपना कांटेक्ट नंबर शेयर कर दें। ये भाई हैं, इनके सारे बच्चे। नाम मेरा मोहम्मद सजाद खान, 0333-320-1615 और व्हाट्सअप नंबर है 0318223798। जिस भाई को भी पूछना हो बच्चों को किस तरह पालते हैं, किस तरह देते हैं, वो इंशाल्लाह मैं आपको तरतीब बता दी है और दोबारा भी बता दूंगा। व्हाट्सएप पे मेरे से कॉन्टेक्ट रखें, लेकिन बात करें तकरीबन रात 10 से पहले 10 की बात ना करें, 10 के बाद मैं सो जाता हूँ। ठीक है। और ये हमारे मुर्तज़ा साहब हैं। मुर्तज़ा साहब, आप अपना कांटेक्ट नंबर और। जी, मेरा नाम गुलाम मुर्तज़ा है, सजाद मेरा छोटा भाई है। तो मेरा नंबर है 033530845118। आप किसी टाइम भी फ़ोन कर लें, मेरे को कर लें, सजाद भाई को कर लें। आपको जिस चीज़ का बच्चा चाहिए इंशाल्लाह आपको बच्चा मिलेगा, येलो में, ग्रे में, पहाड़ी में, हाँ, जो भी आप मांगेंगे इंशाल्लाह आपको हर बच्चा मिलेगा। और कुछ गिरे ब्लू, हाँ बिल्कुल, हाँ ग्रीन, बिल्कुल। उसके पैर हैं 5 पैर हैं सेल आउट करने के लिए, 5-6 पैर, क्यों उसकी जगह मैंने येलो और माल डालना है तो हमने उसके लिए सेल आउट कर रहे हैं। ठीक है जनाब, ये आपको मैंने 2 वीडियो में इनका सेटअप दिखाया है पूरा। तो ये सारे इनके घर के बच्चे हैं। जिन दोस्तों को चाहिए उनसे कांटेक्ट कर लें। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।